डियर स्टूरेंट्स, और टुडेज वरीज रिच्यूल, जेनी स्पेलिंग छे, रिच्यूल, रिच्यूल नो गुजराती अर्थ छे, धार्मिक विधी, आशब्द एक नाउन, एटले के संग्या छे आवो जो ये, नीचे ना त्रांड फोटोस मा, कया कया रिच्यूल, एटले के धार्मिक विधी विशे बात करवामा आवी छे इन फर्स्ट इमेज, इन इडिया, वेडिंग अल्वेज गेट परफॉर्म्ड बाई रिच्यूल, एटले के भार्तिय लग्नमा गणा धार्मिक विधी व जोवा मडे छे इन फर्स्ट इमेज, वेक्षिन ओप कोरोना, वेलकम बाई मिनिस्टर इन गुजराथ, बाई परफॉर्मिक विधी व द्वारा, कोरोना वेक्षिन नू स्वागत करवामा आवता इन फर्स्ट इमेज, पेपल इन इडिया परफॉर्म रिच्यूल्स वेन दे बाई न्यू कार, बाई कॉलिंग ब्राम्मिन एटले के, इन्डिया मा लोको ब्राम्मन ने बोलावी ने नवुकारणू धार्मिक विधी व थी पुजा करता आव लिंक टू डिमेंबर मा रिच्यूल्स वेन ने याद राख्वा रिच लोकोनू धारन चोईए भारतना रिच अलग रिते पोताना रिच्यूल करेशे विडियो ने पॉस करीने आ स्लाइट थोडू ध्यानती जोजो केमके आ स्लाइट ने वाजवानी नाई पण गहराईती विचारवानी, समझवानी औने याद राखी ने प्रेक्टिकली तमारा स्पिकिंग के राइटिंग मा अपलाई करवानी जरू छे आव रिच्यूल वर्ड नों इंग्लिश मिनिंग शोईए रिलिज और सलामन सरेमनी कंसिस्टिंग औप शीरीज सीजू अपे सीश आक्षक पाण पिफार्म अकॉब अदिग प्रेक्टिस आवरड रिच्यूल वर्ड नी फैमलिवर ले छोईए आओ रिचुल वढ़ना सिननीम्स एटले के समानार्थी शब्दो जो ये पर्स छे आक्ट पर्ची कस्टम, फॉर्मालिटी, हाबिट, प्रैक्टिस, प्रोसीजर, राइट, रूटीन, स्टेरोटाइप, सेरेमानियल, कम्यूनियन, प्रोटोकॉल अने सॉलम्निटी आने ना वीडिवधार्थी शब्द एटले के आन्टनिम्स छे डिफरेंस, निगलेक्ट, डिसक्रिमेंट अने डिसकोट आओ वीडियो क्लिप मां के विरते रिचुल वर्ड नो उप्योग थाय हो छे ए आपने चोहिए आओ, वीडियो क्लिप मां के लो इंग्लिस संटेंच जोहिए जे नू गुजराती भाषांतर थाय छे गणी जग्याए लगबग बद्धी धार्मिक विदियो समान रिते करवामा आवे छे एटला माटे अमने अमारा देश पर गर्व छे, जे अनेकतामा एकता दर्शा आवे छे आजना क्विजमा नीचे आपेला चार ओप्षनस माथी कई शब्द रिच्योल ती अपोजिट मेनिंग धरावे छे ते तमने केवानूँछ आनू साच्चों असरू तमने कालनी वीडियो मा आपेस अने आपना यस्टेना वर्ड ब्रिच ना क्यूज़ असरतू C, Go Against तो आपनो ओपन चालेंज तो खबरा चासे फटता विडियो जो हीने मुखी देवानू नाथी आपन आपना यस्टेना वर्ड नाती तो तो आपना ओपना ओपना चालेंज़ तो खबरा चासे thank you and have a nice day stay happy and keep speaking a little English every day see you tomorrow with a new word